जानते हैं, आपको देखने में लग रहा होगा कि इन लोगों ने इस शार्क मछली को पकड़ा है और तभी इसको पानी से बाहर निकाल रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर ये शार्क मछली ठीक होती तो इनमें से एक भी इंसान जिंदा नहीं बच पाता, क्योंकि ये मछली बहुत ही खतरनाक होती है। दोस्तों, हर साल हजारों शार्क मछली समुद्र में फेंके गए कचरे या जाल में फंस जाती है। ये जाल इसके चारों तरफ लिपट जाता है, जिससे सही से तैर भी नहीं पाती है। इसी कारण कई बार ये किनारे पर आ जाती है। ऐसे में फिश रेस्क्यू टीम इस जाल को काट कर इनको बचाने की कोशिश करते हैं और ये इनको दोबारा समुद्र में छोड़ देते हैं। अगर मछुआरों के जाल में भी शार्क मछली फंस जाती है तो वो भी इसे तुरंत छोड़ देते हैं, करने की गलती नहीं करते। आखिर क्यों? तो दोस्तों, इंसान को पकड़ना बहुत बड़ा क्राइम है, जिसके लिए आपको जिंदगी भर के लिए भी जेल हो सकती है, क्योंकि ये शार्क विलुप्त होने वाले जीवों में से एक है।